हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है फिर से मेरी वीडियो में। मैं से जो है वह चारा खा चुकी हूँ। जो है दूध निकालने का टाइम हो रहा है। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना। हम ऐसे वीडियो अपने चैनल पर डालते रहते हैं भैंसों से रिलेटेड, गाय भैंसों से। वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।